अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ आप अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। व्यूवर्स, आज हम कढ़ाई गोश्त बनाएंगे, बहुत मज़े की सिंपल सी। तो हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं और साथ साथ आपको चीज़ें भी बताते जाएंगे। तो चलें हम व्यूवर्स शुरू करते हैं कढ़ाई गोश्त। तो व्यूवर्स, ये हमने ऑयल डालकर इसमें प्याज फ्राई किया और प्याज फ्राई करके हमने निकाल लिया। तो अब इसी ऑयल में हम चिकन फ्राई करेंगे। तो चले हम चिकन डालते हैं इसमें। एक एक पीस इसलिए डाल रहे हैं तो छींटे ना पड़े। ये हमने डाल लिया सारा चिकन इसमें। अब इसको अच्छी तरह से इसे तब तक फ्राई करना जब तक ये इसका कलर चेंज ना हो जाए। इसका कलर चेंज होने तक हम इसे फ्राई करते रहेंगे। आंच को हम तेज़ रखेंगे ताकि इसका पानी जल्दी से खुश्क हो जाए। आंच तेज़ होगी तो पानी जल्दी खुश्क हो जाएगा। ये व्यूवर्स, हम आपको बहुत अच्छी मज़े वाली कढ़ाई बनाकर बता रहे हैं, आप ज़रूर बनाकर ट्राई करें। तो व्यूवर्स, अब हम इसमें तमाम चीज़ें ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें थोड़ा सा कटा हुआ बारीक प्याज डालेंगे। गोश्त फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। हस्बे ज़रूरत। हल्दी पाउडर 1 चम्मच। सुरख कुटी हुई 1 चम्मच। मिर्च, इसे एक बार हिला लेंगे। इसमें हमने थोड़ा सा प्याज ऐड किया था और कच्चा प्याज। अब हम इसमें थोड़ा सा फ्राई प्याज डालेंगे, फ्राई किया हुआ हमने रखा है। एक चम्मच हरा लहसुन कुटा हुआ, 1 चम्मच दूसरा लहसुन कुटा हुआ और 1 चम्मच अदरक, ये भी कुटा हुआ। इसे ज़रा भून लेंगे हम। और ये 4 अदद टमाटर का पेस्ट, ये भी डालेंगे। ये सब्ज़ मिर्च, ये भी कटी हुई, ये थोड़ी सी हम गार्निश के लिए रख लेंगे। बाकी हमने डाल दी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और 1 कप दही इसमें हम ऐड करेंगे। ये देखिए, टमाटर के भी पानी है और अब दही का भी, और इसमें गोश्त बहुत अच्छे से गल जाएगा।
इसको हम 5 मिनट के लिए पकने देंगे, ढक देंगे, ढक के रख देंगे हम। अब ये देखें ये पक है। हम इसमें अब थोड़ा सा धनिया पाउडर और ज़ीरा पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और ये धनिया पाउडर। इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। व्यूअर्स, आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और हमारी रेसिपी को शेयर और लाइक करें। व्यूअर्स, पानी तकरीबन खुश्क हो गया। अब हम इसे भून रहे हैं और इसमें हम थोड़ा सा कढ़ाई मसाला डालेंगे। देखिए इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। इसने अपना घी छोड़ना शुरू कर दिया। ये देखिए कितनी अच्छी बन गई है। इसे हम निकाल लेंगे बस थोड़ी देर तक। तो व्यूअर्स, हमारा कढ़ाई गोश्त तैयार है। अब हम इसे डिश आउट कर लेंगे। तो चलिए फिर हम इसे डिश आउट करते हैं। कढ़ाई गोश्त डिश आउट कर लिया। हमें अपनी दुआ में याद रखें और हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।